आज जैसे ही मैं अपने सेटअप पे पहुंचा तो सबसे पहले मैंने इस पेड़ को खोला और इसको दाना पानी डाला, और उसके बाद अपने 3 बहादुर को खोल के दाना पानी डालते साथ ही मैंने सब चूज़ों को मल्टीवाइटामिन्स यूज़ करवाने शुरू कर दिए, क्योंकि ये जो हमारे गोल्डन मिस्ट्री वाले चूज़े थे ये बिल्कुल फिट हैं और इनको कोई भी किसी किस्म की वायरस वगैरह नहीं आई थी। फिर इनको मल्टीवाइटामिन यूज़ करवाया ताकि इनकी इम्यूनिटी और स्ट्रॉन्ग हो सके। और उसके बाद चला गया मैं अपने पट्टियों के पास। ये माशाल्लाह से अंडों पे तैयार हो गई हैं। अब आपने बताना मज़ीद कितने दिनों में ये अंडे देने लग पड़ेंगी। उसके बाद मैंने इन सबको बाहर छोड़ दिया और ये जाके छोटे चूज़ों वाले केजेस में भागने लग पड़ी, क्योंकि ये उस तरफ जा रही थी। उधर फीड वगैरह दूसरी बड़ी होती है चूज़ों वाली, और ये वो फीड बड़े शौक से खाती हैं। और इसके बाद इन सबको भी मैंने दाना डाल दिया ताकि ये भी